अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मोटरसाइकिलों की कीमतों के हवाले से बड़ी खबर सामने आ गई है। मोटरसाइकिल के शौकीन अफराद के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर आ चुकी है। होंडा मोटरसाइकिलों की कीमतों में बड़े पैमाने पर रद्दोबदल कर दिया गया है। होंडा CG 125 और होंडा CD 70 की कीमतें कम हो गयी। कौन से मॉडल पर कितनी कमी की गई है, जिसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे आज की इस छोटी सी वीडियो में। मगर उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर वीडियो को अभी से लाइक नहीं किया तो जल्दी से हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दें, ताकि हर आने वाली नई मालूमात का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको इसी चैनल पर मिल सके और आप रहें लम्हा ब लम्हा बाखबर। नाजरीन, होंडा कंपनी ने अपने तमाम सारिफीन के दिल खुश कर दिए। मोटरसाइकिलों की कीमतें कम करके नोटिफिकेशन भी जारी कर नई रेट लिस्ट भी जारी हो चुकी है। नाजरीन, अगर बात करें होंडा CG 125 की तो इसकी कीमत में 30,000 रुपए की कमी, जबकि CD 70 की कीमत में 25,000 रुपए की कमी का नोटिफिकेशन जल्द जारी होने वाला है। नई कीमतों का इतलाक 20 तारीख से किया जाएगा। जो भी मालूमात होगी आपको फौरन इसी चैनल पर आगाह कर दिया जाएगा।